यार इसमें ना हमें, मुझे तो आई वाज सो इन्वॉल्व इन द स्टोरी एंड आई वाज सो फीलिंग द कहानी, सो उतना ब्लॉग पे ध्यान नहीं दिया है इस बार. बट आई एम श्योर you will get a lot of BTS from the BTS team. Also you can follow DR Backstage, जहाँ पर you will get a lot of things. The team might have a lot of content, I'm sure, because there was a separate team who's shooting all of that. Your music video is, so that she was not in love with you. I feel jealous if I see you with other girls. Loved Kini Soni. Tomorrow is my birthday. Thanks for coming live today. Happy birthday. How you felt after the fight scene? I was quite nervous. Anything if you have not done पहले तो थोड़ा सा एक nervousness रहता है, like because my body instinct is not of fighting. और जितने भी फाइटिंग की थी वो सब स्कूल कॉलेज में की थी, उसके बाद मौका नहीं मिला है. So yeah, it's quite exhausting. And जो पहले एक दो रिहर्सल थे उसमें भी I usually work out a lot, but my whole body was paining so much. और बहुत सारा एक्स्ट्रा हमने शूट किया था, किकिंग एवरीथिंग वाज देयर, बट देन फिर हमारा वीडियो 8-9 मिनट का बन जाता. आरिफ भाई तो कह रहे थे 8 मिनट का कर दे, बट I've just started a new job. It's been really hard coping up lately. Don't worry, you'll come by fine. Give yourself a little time, थोड़ा सा relax, adjust yourself and you'll do well. काम करके कैसा लगा, मैंने उस लाइन में बोल दिया है कैसा लगा काम करके. But yeah, she's, as I said, it was a very exhausting shoot where you're working like day and night non-stop, and a lot of people, I'm sure बहुत सारे लोग चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में भी थे उस दिन. It was a crazy weather and I was wearing leather jacket and the shirt और उसके अंदर 3-layer thing, so quite difficult to run in that. And then कभी कभी चीज़ें हो जाती है, उसके बाद हमको लगता है कैसे हमने ये अचीव कर लिया. But yeah, the entire video, as I'm just saying, the credit goes to आरिफ भाई. मैंने उनको कहा था मेरे दिल के करीब ये गाना है आरिफ भाई, and he also loved the song so much. वो बहुत महीनों से he had been in the world of Kini Soni. Oh, Sanjoy is amazing. Sanjoy and बहुत मज़ेदार. हालांकि I missed the chance of being together in the studio space. We had to do most of the work in different time zones, and Sanjoy तो कभी बांग्लादेश होता है, कभी LA चला जाता है. Most of the time he was always traveling, और फिर मैं यहाँ से वहाँ. So that was difficult part, but yeah, he's amazing. डार्क सर्कल्स आ गए क्या? डार्क सर्कल्स नहीं होंगे वो लाइट की वजह से, अपने को डार्क सर्कल्स नहीं आते. खाली आज थोड़ा सा नींद कम है, so I might sound a little low, not full of energy, or maybe the Kini Soni is still going on. Who's your ex? जाने दो अभी, तुम ये सब की बातें निकाल रहे हो. पीछे का पेंटिंग दिखाना है जरा. बोर्ड्स आ रहे हैं भाई यार, दे ध्यान से पढ़ाई करना. माय नेम इज अज़ा. क्या सुंदर नाम है यार. यू आर अमेजिंग सिंगर. थैंक यू भैया. एल्बम व्हेन चालू है काम, एंड इट्स क्रेजी. मज़ा आएगा पूरा एल्बम सुन के. गैंगस्टर बनने का सपना सच हो गया. गैंगस्टर हूँ क्या मैं इसमें? Do you really think? I'm just a guy who fights for love, and if something is wrong,
वो रियल फाइट करना इजी है, ये इट्स वेरी ट्रिकी. Why you always wear a black ring? ये सब मत पूछो अभी, मेरे को अच्छी लगती इसलिए. स्कूल कॉलेज में फाइट नहीं, मारी खाया वैसे तो. इसमें भी तो लास्ट में मारी खाया है. So also one thing that I really want to share with Blue family. So we have done a lot of small things जो हमको ऐसा था कि शायद आंचल जी लाइव चालू है, डिस्टर्ब मत करना बीच में. जितना आपने शूट पे डिस्टर्ब किया है, आंचल का एक BTS तो मुझे डालने का है. जो मेरा भागने वाला शॉट है वो उसका आंचल ने एक रिहर्सल किया था. वो बट इधर तो आ जाओ, आप हाय बोल दो खाली. तो ये वो लड़की है, शूट अभी ऑलरेडी हंस रहा है. शूट जैसे ही शुरू हुआ उसके 5 मिनट में हीट स्ट्रोक. तो मैंने अच्छे काम किए वो भी बताओ. नहीं बहुत अच्छे काम किए. आधा दिन तो तुम्हारा हीट स्ट्रोक में निकल गया. नेक्स्ट सॉन्ग में हैप्पी एंडिंग, फिर किन्नी सोनी 2 बनाना पड़ेगा. गो एंड शादी करो भाई, चलो कर लेते हैं. ચા પી લીધી પણ હવે એવું લાગે છે બીજી એક પીવી પડશે. 2-3 ચા વગર તો ચાલે નહીં ને આપણે. એટલા માટે ચા બંધ કરી દી, કારણ કે એકવાર સ્ટાર્ટ થાય તો પછી ઊભી નથી. हाँ, गणपति ढोल बज रहा है, अब बहुत मजा आएगा. नेक्स्ट 10 days गोइंग बी अमेजिंग. ऐसा लग रहा है कि किन्नी सोनी का म्यूजिक वीडियो स्टार्ट हो रहा है. एंड हाउ अमेजिंग, जस्ट गणेश चतुर्थी के एक दिन पहले द सॉन्ग हैज कम एंड दैट आल्सो स्टार्ट्स विद ढोल. शादी कर लो, अब तो करनी ही पड़ेगी. माय नेम इज दीपा. हाय दीपा. ये निकाल दोगे तो आप मेरे दोस्त बन जाओ. मेरा दोस्त है दीप. ब्रो लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही. आर यू डेटिंग समबडी? क्या लगता है आपको? I cried like a baby after watching the movie. I also had a lot of emotions while performing as well, and so when I'm performing, I have to feel that. तो ही मैं कर पाता हूँ. Talk to us about the album journey. I'm waiting for the whole album to come out. Actually, उसके बाद हम बात करेंगे तो और मजा आएगा. It's been 10 years of me doing music, and I was just talking to somebody कुछ दिन पहले, and I was reflecting also why is it out of control. तो मेरा ये 10 साल का journey was like, if you have done paragliding, तो वो आप पहले भागते हो, you take all the air up and then finally you just jump off the cliff and then you're flying. So all these 10 years were preparing for that runway, and now I feel I'm free. अब मैं बहुत सारे चीज़ों से ऐसे निकल चुका हूँ, and for me now the only part is all the learning from this 10 years, all the support from you guys, and just do and enjoy my music. And last 1 year from Dard to this album, I've really enjoyed my music. I've had the best of time in my studio, and you see that in the songs as well. I'm really enjoying. I'm not caring that मेरे ये particular गाने चल रहे हैं तो मुझे ऐसे ही ज़्यादा बनाने चाहिए. I'm really experimenting. I'm not thinking of will this song work, ये गाना चलेगा, commercially hit होगा, नहीं होगा. That is everything is वो सब बाद में. But I'm really enjoying, and
I want to do all kind of songs and अभी तो let me just tell you we have just started. अभी तो शुरू भी नहीं हुआ एल्बम. It's going to be crazy. You are ये जितने लोग कहते हैं ना इस तरह का मत बनाओ, ऐसा बनाओ, इस तरह का नहीं ऐसा बनाओ, सबको सब कुछ मिलेगा. I've gone full out with this album. अब मुझे ये हो रहा है कि ये सब कुछ बना दिया, अब इसके बाद क्या करेंगे? I'll have to take फिर से start performing once I feel like performing. You are out of control. Take my name Swati. ए तुमने स्वाति लिखा, तुम्हारा ऊपर का नाम है स्वातिक. ये कुछ गड़बड़ है तुम्हारा. Why did you pierce your ear? छोटा सा चंद छोड़ आया बन गया मेरी बाली. पता नहीं है, one fine day because we were discussing so much about the Kidney Sony's character, I always felt कि उसका वो होगा. He will be wearing, so I requested Arif bhai also can we try, and then we tried a lot of clip on, and I just wanted it so badly that something stays with me like a memory. Every time I'm going to look at the mirror, I'm going to see this and it's going to remind me of Kidney Sony. And उसके अलावा भी बस एकदम से मन हो गया मुझे. I don't know why. Please take my name Mahi. माही. अभी मैं कुछ ज़्यादा बोलूँगा नहीं, बट यार there's something that I'm writing after a very long time. अभी ये जो प्राइवेट हो गया ना ग्रुप, अभी थोड़ा फिर मैं बोलने लगता हूँ तो प्रॉब्लम हो जाता है. ए अभी ये सब वो नाम वाला चालू मत करो, वो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है. बारिश का गाना, बारिश का गाना. The entire album is monsoon. वैसे मैंने बारिश के गानों में भी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि it's a complete rain song. It's just that I really love the season, and my purpose is to do music during that time, and I'm doing it. So yeah. God, actually मैं चाय पीना पड़ेगा. I hope I'm not taking up a lot of your time. Train wala fight scene was amazing. It doesn't look like you did it for the first time. So I would always keep telling. I trust Arif bhai's visual medium, and whatever he says, I'm ready to do it. I don't dance, but if Arif bhai tells me to dance, I'll do it because I know he'll make sure he doesn't move until he's got what he needs. मतलब वो जो भागने वाला सीन मैं कह रहा हूँ, it was not a small chunk that we were running. वो जो jump करके ऐसे भागते हैं, पीछे हमारे पड़े. We ran. And Shruti was killer in running. मैं with all the jacket and all of that, it was too difficult for me to run. Oh God. और उसमें Arif bhai was not getting what he wanted, and finally the last take. हाँ, अभी वहाँ questions खत्म हो गया. अभी ये वाली comments में पढ़ता हूँ. ओहो, फिर से voice गया क्या? How perfect. Kidney Sony that I listened yesterday, and from that time my laptop got stuck. मतलब वही सुन रहे हो कि लैपटॉप खराब हो गया? I love you song बुला दूंगा. We want meme materials. अब उसके लिए emotional cool. ये सब गायब हो गए कहाँ? इधर आओ ना. भाभी को एक गाने में ले लो. अच्छा अच्छा. How is the feeling of releasing your 100th song? 100 हो गए क्या? Been a whole year when I came to Bangladesh. Shit man, time is running fast. अब फिर से आना पड़ेगा वापस उन हर जगह पर जहाँ मैं गया था. क्या बोलते हैं आरिफ भाई?
बस भाई कैसा रहा? बहुत बढ़िया। आरिफ भाई ने बस कुछ शूट नहीं किया 48 आवर्स, सिर्फ 2-3 घंटे में पूरा। आरिफ भाई ने ना पानी पिया है ना खाना खाया है, वो बस शूट करते रहे। एंड बट थैंक यू भाई फॉर मेकिंग दिस ब्यूटीफुल वीडियो। नहीं भाई, इट्स अ टीम वर्क एंड द अमाउंट ऑफ हार्ड वर्क यू पुट, इट्स कमेंडेबल। मतलब वर्ड्स कम पड़ जाते कि मैं क्या लिखूं। मैं कुछ पोस्ट कर रहा था, so I was like what should I write, what should I write, but That's so sweet of he's you. awesome, totally awesome. That's so sweet of you भाई। ठीक है, तो मैं उस वाली लाइव में कुछ कह रहा था, वो तो रह गया। अब यहाँ जितने लोग हैं उन सबको मैं कह रहा हूँ, आप लोग go to YouTube, keep streaming it, of course, keep listening to it. The more you listen to the song, it's going to grow and spread. So all the people from this live, at least go on YouTube and video के comments में बताओ your favorite movie part and your favorite lyrical part, and write down that you came from the live, so I'll come to know. I'm going to go and read that as well. And yeah, एक और चीज़ हम जो उस दिन डिस्कस कर रहे थे आरिफ के साथ, कि बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हमने वीडियो में की थी जो हमको ऐसा था कि शायद बाद में समझ में आएगी, या तो जो लोग बहुत बार देखेंगे Correct. उनको समझ में आएगी। एंड देन वी वर रीडिंग ऑल द कमेंट्स दैट यू गाइज वर राइटिंग अबाउट द वीडियो, दैट यू ऑन द फर्स्ट डे इटसेल्फ आपने हर वो छोटी छोटी चीज़ें नोटिस की, एवरीथिंग अबाउट द वीडियो, एंड दैट मेड हिम सो हैप्पी बीइंग अ डायरेक्टर, दैट उन्होंने इतनी छोटी छोटी चीज़ें की थी जो मतलब मैं भी अभी तक, मतलब व्हेन आई एम वाचिंग आई फाइंड न्यू थिंग्स। सो आई एम ग्लैड दैट यू गाइज आर सच पीपल दैट इतने, जितना मन से हम लोग वी आर डिस्कसिंग दैट, देख जितने फीलिंग के साथ हम गाना बनाते हैं, चाहे ऑडियो हो या वीडियो हो, बट इफ़ वी डोंट हैव पीपल लाइक यू who see it with the same passion, फिर वो करने का मज़ा नहीं आता। बट आई एम ग्लैड दैट आई हैव सच पीपल विथ मी फ्रॉम सो मेनी years now, and yeah, so thank you guys for watching it so beautifully and loving the song so much, and I hope it reaches out to a larger audience, जहाँ जहाँ जिसको ज़रूरत पड़े इस गाने की वहाँ तक वो पहुँचे। and yeah, Mr. दुष्यंत रावल, ये दुष्यंत इधर तुमको अलाउड नहीं है, तुम वो नॉर्मल वाला लाइव ज्वाइन करो। दुष्यंत का मेरे को जानने का, वो कमेंट कैसे, उसके हर कमेंट कुछ खतरनाक करता है वो। दुष्यंत अभी डैडी बनने वाले हैं, ये बोलने का था ना, पता चला क्यों बोल दिया। अभी दुष्यंत तुम्हारे सुधरने का टाइम आ गया है। So yeah, let's go on YouTube, and at least let's, all this 5,000 people, let's go on YouTube and watch it again, and फिर आप उसको सुनो whenever you have all the time. Sir, सिंगर बनने के लिए कोई टिप्स दे दो। कीप प्रैक्टिसिंग मैन। मुझे आज तक ऐसा नहीं लगता कि मैं एक अच्छा सिंगर या कंपोजर हूँ। सो यू नीड टू कीप प्रैक्टिसिंग द आर्ट, एंड आई थिंक वो धीरे धीरे आप you keep learning. The moment you leave it, then you don't learn. So any art or anything, you just keep doing it until you get better. ये वापिस आ गया है, कुछ तो नाम उल्टा है और यूजर नेम उल्टा है। सुधर जाओ और शादी कर लो, जाओ ना। आपका दीजा सॉन्ग भी सुन रही थी, मैं आपका बहुत बड़े फैन हूँ। एक बार मेरा नाम बोल दो, नव्या। आप किधर से हैं नव्या? आपका हिंदी पढ़ के मैं I was just trying to figure. Yo everybody, Navratri song please. Not this time, maybe later. ऐसा, as I said, the album has maybe concerts in 2025. Let's see, or no idea right now. Don't deny. ओ बाप रे बाप, मुझे लग रहा है आज ही सब शादी करवा देंगे। शादी करने गया और ये किन्नी सोनी जैसा कुछ हो गया तो।
नाम ले लो, रोशनी। आई एम फ्रॉम बांग्लादेश। हेलो। ओके ऑल द क्यूटी पाइज, क्या आप मुझे गिटार सिखाओगे? कैसे? मुझे आना पड़ेगा फिर आपको सिखाने घर पे, या आपको इधर आना पड़ेगा? स्ट्रीम कर रही हूँ, लेट्स मेक इट बिग। थैंक यू। ओके, सी यू ऑन यूट्यूब नाउ। Lots and lots of love, all my cutie pies. Take care, ख्याल रखो अपना, and yeah. और don't forget to tell me your favorite lyrical part, और आरिफ भाई की तरफ से वीडियो में आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगता है? Let's see.